उत्तर कर्मचारी चयन आयोग ने भी कुछ परीक्षा शेड्यूल जो है परीक्षाओं का शेड्यूल रद्द कर दिया गया, जिसमें पोस्ट कोड 887 है क्लर्क, ये 11 जनवरी को होनी थी। पोस्ट कोड 891 स्टेनोटाइपिस्ट की, पोस्ट कोड 925 इसको रद्द कर दिया गया है। पोस्ट कोड 773 इसको रद्द कर दिया गया है। पोस्ट कोड 803 डाटा एंट्री ऑपरेटर का था, ये इसको रद्द कर दिया गया है जी। पोस्ट कोड 913 की परीक्षा रद्द होगी। पोस्ट कोड 856, 850, 853, 855, 834, पोस्ट कोड 922, पोस्ट कोड 902, 852 और 857 की जो है परीक्षाएं तुरंत प्रभाव से हिमाचल प्रदेश में जो अधीनस्थ कर्मचारी चयन आयोग है उसने ये रद्द कर दी है। JOIT 817, 856 हम लोगों का स्पष्ट स्टैंड है कि 817 की जो टाइपिंग टेस्ट है जो है रिज्यूम होनी चाहिए। आज जो है अधीनस्थ कर्मचारी आयोग ने जो पोस्ट कोड मैंने आपके सामने पढ़ के बताए, उनमें कहीं भी जो है 817 का जिक्र नहीं है। साफ है कि ऐसा अगर होता है तो कोर्ट का जो कंटेम्प्ट है वो लगेगा। 817 को कोर्ट ने कहा है स्पष्ट रूप से कि इनकी भर्ती को जारी करो, 1867 पोस्टों पर रखो। ये हमारा डे 1 से स्टैंड है, हम लोग डे 1 से मांग कर रहे हैं इस मामले में, लेकिन उसको रिज्यूम करो। लेकिन कोरोना के चक्कर में अगर आप उसको जो है फिर से स्टैंड स्टिल करना चाहते हैं तो ये अच्छी बात नहीं है और ऐसा नहीं होना चाहिए, क्योंकि आप पहले कितने लोगों के टेस्ट लेते हैं, ले देके आपके पास 30-35 कंप्यूटर है वहां पे, और उसी तरह बैचेस में जाते हैं। चलिए 50 होंगे, चलिए 100 होंगे, मेरी ये सूचना बहुत गलत है, चलिए 200 होंगे, मेरी सूचना बहुत ही गलत है, चलिए 300 होंगे, और पहले भी 5-5, 6-6 बैच आते हैं। ऐसे ही कर लीजिए ना, आप ऐसे ही कर लीजिए। 100 का एक बैच बुलाइए अगर आपके पास बड़ा इंफ्रास्ट्रक्चर है। हालांकि इंफ्रास्ट्रक्चर इतना है नहीं, मुझे बहुत से लोगों से मेरी बात हुई, वो कहते हैं 30-40-50 कंप्यूटर है जिनके पास। चलिए मानते हैं 100 है, 100 है तो एक बैच में बुलाइए ना। इंडोर में 100 की परीक्षा ली जा सकती है, 100 की परीक्षा ली जा सकती है। ये परीक्षा वो नहीं है, सामान्य रूप से नहीं चल रही है चीजें। ये परीक्षा तो वो है जो पहले स्थगित थी और कोर्ट ने उसको कहा कि इसको करिए। अब इसको अब नए सिरे से जो है अब कोविड के चक्कर में जो इसको स्थगित कर देंगे तो ये गलत है। ये परीक्षा ली